पाकिस्तान का एक वीडियो तेजी के साथ वायरल हो रहा है जिसमें पाकिस्तान में युद्ध के सायरन को सुना जा सकता है। जंग के अलार्म शुरू हो गए हैं, तो बहुत गए। फिलहाल मोदी जी ने जो है नाक में दम कर रखा है। पाकिस्तान 2-2 बजे उठ रहा है रातों को। क्या बात कर रहे हैं बाबा? तो ये कैसे देखते हैं? ऐसा होता है जिसके घर में लड़ाई हो जाती है ना, वो रात को 2 बजे क्या, रात को 12 बजे भी उठोगे, 3 बजे भी उठेगा। सही बात है, क्योंकि उसका घर, उसके डर, उसके दिल में चोर है। जिसके दिल में चोर है वो तो सोएगा ही नहीं, ना रात को ना दिन में। बात तो सही है।